एक दिन सड़क पर एक छोटी सी बिल्ली चल रही थी। अचानक एक निर्दयी आदमी ने उसे जोर से धक्का दे दिया। बिल्ली जमीन पर गिर पड़ी, सिर से खून बहने लगा। दूर से ये सब एक कुत्ते ने देख लिया। वो दौड़कर आया और बिल्ली को अस्पताल ले गया। डॉक्टर ने कहा, इलाज के लिए पैसे चाहिए। कुत्ता चुपचाप चला गया। कभी मिठाई की दुकान में काम किया तो कभी सड़क पर पानी पूरी बेची। पैसे जुटाकर इलाज कराया और बिना कुछ कहे अपने हाथों से सूप खिलाया। सब्सक्राइब कर दो।